Hi, morning. Welcome back to I think 9th या 10th day of creating something really special. कहाँ तक काम पहुँचा है उसकी अपडेट मैं आपको दे देती हूँ. फ्लोर हो गया है डन, नॉट फुली डन बट थोड़ा बहुत डन. स्टेयर्स वाला पार्ट भी डन हो गया है. ऑलमोस्ट द कंस्ट्रक्शन इज रेडी. नाउ द डिटेलिंग थिंग, POP वर्क, सीलिंग वर्क, एवरीथिंग आज वो शुरू हो रहा है. तो मैं आपको वो चीज़ दिखा देती हूँ. थोड़ा तो आपको दिख ही गया होगा पीछे जो मास्टरपीस है वो रेडी हो रहा है थोड़ा थोड़ा. सो दिस इज द लुक. जो फ्लोरिंग का काम कराया है वो है ये. दीज वर द टाइल्स जो सिलेक्ट हुई थी. अभी ये पूरी जब बन जाएगी तब आपको अच्छी लगेगी एकदम क्लीन होके. और ये जनाब हाय, क्या कर रहे हो आप? खराब क्यों कर रहे हो? आपको कितने दिन लगेंगे काम करने में भैया? 3-4 दिन? 4 दिन लोग का साथ हो जाएगा. साथ साथ काम. वो जो शीशे वाले भैया भी है, शीशे वाला तो आप लेके चला जाएगा. POP वाले भैया इज हियर. ठीक है, डिजाइन बता दिया ना, समझ में आ गया ना. होगा वैसा ही हूबहू बनाना है भैया. थोड़ा सा भी प्लस माइनस नहीं. अब आप देखो वो जो टाइल की कॉर्नर वाली पट्टी है ना, उसमें क्या है, सब लोग इतनी ऊंची ऊंची लगवाते हैं अलग अलग तरीके की ना. सिर्फ 2 फुट रखवाई गई, जिससे इन्हीं छोटी छोटी डिटेलिंग से ना लुक बहुत ज़्यादा चेंज हो जाता है. तो बस ये देखना कि जैसा वीडियो में मैं आपको रेफरेंस दिया है ना, हूबहू वैसा ही निकल के आना चाहिए. आर्च और सारी चीज़ उतना ही अच्छा. इसका एक ब्रांड शूट किया है यार, वो है ना फिनिश नहीं हो रहा. फिर भी ये टेंशन नहीं ले रही, मेरे को टेंशन हो रही है. बताओ असली बात बताओ, हुआ क्या है? धोखा हुआ है ना मेरे साथ. लोगों ने इसके साथ धोखा कर दिया. एडिटर बैकआउट मार गया यार. रात को मैं 2 बजे उसको मैसेज कर रही हूँ कि हुआ कि नहीं हुआ, हुआ कि नहीं हुआ. उसने मना कर दिया. आई लव यू टू. बट मैं टेंशन लेके क्या करूँगी? अब मेरे को ही बैठ के करना पड़ेगा ना. इतने बेकार लोग हैं ना, हमें तो इतनी गुस्सा आती है. मैं क्या आपके आगे रोना गाऊँ कि मेरा हो नहीं रहा, काम हो नहीं रहा. मैं नीचे से उठ के अपना एडिट छोड़ के आई हूँ, लेकिन वो एडिट मैं करके ही रहूँगी और मैं आज उसको भी निपटा दूँगी. शूट भी नया करना ही होता है. आपको अपना मूड फ्रेश दिखाना ही होता है कि हाँ आपका मूड बजी पड़ी आपके मूड की, लेकिन आप हंसते दिख रहे हो. और मेरे को तो शायद बीमारी हंस रही है, बता रही हूँ मैं. मेरी हंसी अपने पे ही आ जाती है कभी कभी. ये चल रहा है अभी. थोड़ा सा अंदर से आप लोग को लुक दिखाऊं कि कैसा कैसा लग रहा है. मुझे देख के अच्छा लग रहा है. तू क्या कर रहा है बे? तू तो गिर जाएगा. तो ठीक है, तू मेरा दोस्त, मैं तेरी दोस्त, लेकिन ऐसा थोड़ी होता है कि तू गिरेगा. ओ मेरे बच्चा, लुक एट दिस. आई मीन सिम्बा, एक मिनट रुकेगा. सिम्बा के लिए भी ये इतना अच्छा हो जाएगा ना. मेरा बेटा खेलेगा यार. रुक जा 1 मिनट. ये जो, अरे यार यहीं से देख लो, ये नहीं करने देगा. ये जो ये पट्टी है ना, ये वाला जो है ना, ये इसको बहुत 2 इंच का रखवाया मैं. 2 इंच का रखवाया, बिल्कुल छोटा सा. वैसे मैं इसे रख ही नहीं रही थी, लेकिन टाइल वाले भैया से ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको रखवानी ही पड़ेगी. तो मैंने कहा ठीक है भैया रखो, पर बहुत मिनिमम रखना जो मुझे ज़्यादा नज़र ना आए. लुक एंड फील तो मुझे अच्छी आ रही है. अभी ये यार देखो, इट इज़ अ मास्टर पीस ऑफ माइंड और ये बनने में वक्त ले रहा है, मुझे पता है. बट जब बन जाएगा ना तो आप ये ज़रूर कहोगे वाह. कहोगे ज़रूर, ये मैं आपको बता सकती हूँ, क्योंकि मैं कहने वाली हूँ यार वाह, मेरी उम्मीद से सही बन के आ रहा है. तो मेरे को ही अच्छा लग रहा है, तो आपको तो बहुत अच्छा लगने वाला है. अब नीचे चलते हैं, क्योंकि मैं कल रात को लेट आई थी एंड सुबह जस्ट उठी, इतने में POP वाले भैया आ गए. आई टोल्ड यू दैट एडिट के काम पे बैठ गई तो ऊपर आ भी नहीं पाई. सो अभी नीचे चल के निपुण को लाइट दिखाती हूँ कि कैसी लाइट लाई हूँ और उसका रिएक्शन देखते हैं लाइट्स के लिए. ऑल्सो मेरे 2-3 पार्सल आए हैं जो मैंने ऑर्डर किए हैं फॉर विराज. कुछ टॉयज़, वो भी आप लोग को दिखा देती हूँ. एंड व्हाट एल्स, वो तो PR पैकेज है उसका, तो क्या ही दिखाना, वो तो आ ही गया है ना. पेंट वाले भैया इज़ ऑल्सो हेयर, बिकॉज पेंट नहीं कराना इस बार, टेक्सचर है. तो भैया से डिस्कशन कर रहे हैं कि ऐसा बना दो. नाइस ना. सर्दियाँ बहुत अच्छी जाने वाली है हमारी. एक राउंड अब ये भी हो गया. इस वॉल पे भैया टेक्सचर है और उस पे डिज़ाइन है पूरा दूसरे तरीके का. दिखा देती हूँ दोनों क्या है, मैं आपको पिक्चर दिखा देती हूँ. शीट नहीं है भैया, ये शीट का डिजाइन लग रहा है. आपको लग रहा है वो फोटो में ये वाला शीट का नहीं है, लेकिन मतलब जैसा, अच्छा ये वाला तो टेक्सचर कर सकते हो, ये खुरदरा सा टेक्सचर. हाँ ये तो हो जाएगा, बट ऐसा कट वाला नहीं, इतने कट वाला नहीं, बहुत ही सिंपल चाहिए होगा. ठीक है. उसके अलावा ना एक ये वॉल दिखा रही हूँ आपको. बताओ आप इसके अंदर पेंट कैसे करेंगे? ये मुझे इस वॉल पे क्रिएट कराना है पूरा ऐसे आर्च के साथ. ये मैं बताता हूँ भाई, चौधरी साहब बताएंगे कैसे होगा. बताइए. पट्टी आएंगी वो लकड़ी वाली, बस उनके ऊपर वो लगा देना POP. वो क्या होता है, फट्टी वो नहीं करा रहे इसमें आप POP वाला? हाँ वही, पहले नीचे फट्टी लगेंगी, उसके ऊपर वो लगेगा. ये पहले POP से डिजाइन बनाना पड़ेगा. हाँ POP, पर आप इसमें पेंट करोगे या कैसे करना है? जो है ना, ये दो बना देगा ना ये भी.
हाँ बन जाएगा, पीओपी करवाना पड़ेगा पहले। कोई बात नहीं, वो करवा अच्छा पीओपी वाले से होगा या तू करेगा? नहीं नहीं, ये भैया पहले थोड़ी POP कर वाले में पाएंगे। लगा- नहीं पीओपी तो मेरा आ रहा है, POP वाले POP भैया तो वाला आ रहे हैं अभी। छत हाँ, पर है। तो आप ये ऐसा बनवा लीजिए पहले। ठीक यही है। मैं बोल रही थी इसमें रिबन, उसके पेंट बाद इज करना है। लास्ट, पहले डिजाइन बनेगा अरे मैं दीवार समझ का, गया। फिर होगा। दीवार को बूची आपके लिए देखो इसका जो क्या आप बन डिजाइन रहा बनवा है। लीजिए। इस दीवार क्या पे बनना है कुछ मेरे होगा बेबी के नहीं। लिए? डिजाइन बन के पेंट हाँ, होगा। अ टेरेस, हाँ, he'll वो play on a दीवार- terrace। हाँ, अच्छा सनलाइट पड़ रही है, अच्छा। है ना? अब ठीक है, ओके हो गया भैया। वो जो पुराने जमाने में वो काम नहीं होता था, लिपाई वाले, जब ऐसे गोबर से नहीं बना देते थे और वो मिट्टी के घर, वो वाला टेक्सचर जो होता है, अब वो इन आ गया वापस, तो हाँ, मैं वो समझ गया। वैसा ही बनेगा ये। हाँ, ऐसा नहीं है। एक भैया बोले उन्हें नहीं समझ आ रहा है, वो वॉलपेपर लग रहा है उन्हें, बट वो वॉलपेपर नहीं, वो भी टेक्सचर है, बट कोई नहीं, हम दूसरा वाला वो ऑप्शन वैसा चले है। जाएंगे। देखिए इसमें भी हो रखा है सेम, कंफ्यूज हो हाँ जाए। नहीं दे समझ नहीं आ रहा। मैं आपके साथ ही खड़ी रहूंगी भैया, आपको समझ आ जाए कैसे बनाना है। अभी क्या है ना, हमें करना है लड्डू की तरह। सो देखते हैं यार कभी फिनिश होगा। शीशा लगवा दिया इसमें, बिल्कुल प्लेन शीशा। इसमें बिल्कुल प्लेन शीशा है और बिल्कुल यहाँ फ्लैट प्लेन है, फिर वो सामान अच्छा ऊपर से। ही डिड एन अमेजिंग जॉब। पर मैं बहुत पागल हो गया हूँ। चलो मैं आती ही नहीं, और मैंने बोला 2 इंच, मैंने कहा तानिया 2 इंच नहीं लगती कॉर्नर, मैं कहा 2 इंच, कहते अरे नहीं लगती, मैंने कहा चल सिम्बा खड़ा हो कह रहा नीचे। लगा भाई, अरे, 2 इंच की लगा, नहीं तो ये पागल है। आपको अब मैं दिखाती हूँ कि क्या क्या मैंने विराज के लिए ऑर्डर किया था। वो सामान निपुण को मैंने बोला है कि आप लाइट लेके आ जाओ, बाय द टाइम ही ब्रिंग्स द लाइट ऊपर, तब तक मैं आपको दिखाती हूँ कि मैंने विराज के लिए क्या मंगाया। उसमें से मैं पैकेट्स खोल चुकी हूँ क्योंकि मुझे इतना ज़्यादा और था कि जल्दी से खोलूँ, और एक चीज़ से विराज अभी करंट में खेल रहा है। हाय विराज, एक मैंने मंगाया है विराज के लिए ये, सेकंड वन इज दिस। हाय हाय मेरा पुट। ओए ओए ओए। अच्छा पापा को अपने वो तो दिखाओ विराज, अरे? न्यू टॉयज। ये किसके ये मैंने gifts मंगाया हैं? विराज के लिए, ये टच एंड किसके फील gift बुक्स, हैं भाई? 4 बुक्स फॉर हिम। किसका बाबू है? वाओ यार इतना सारा सामान ले आए हो। हाँ, एक तो अभी विराज ने देखा ही नहीं। विराज देखो, another One one। more। वाओ, कितने ध्यान से देख रहे हैं आप, इसमें क्या है? वाओ, अरे वाओ, ब्लॉक्स मंगवाए मैंने उसके ये लिए। तो ब्लॉक्स आ गए भाई। सिम्बा ऑल्सो डिजर्व्स वन गिफ्ट, जो कि उसका फेवरेट ये है। ये लो जी, निपुण से एक वाओ वाओ और अंदर डाल दिए सारे। एंड वाओ, वाओ, हैप्पी हैप्पी। अभी तक वो इससे खेल रहा था, अब उसको नया चीज दिख गया। सारे मत दो, ऐसे कंफ्यूज हो जाएगा वो, कि मुझे एक 1 by 1 देना है, उसको इंट्रोड्यूस करना है नया नया। ओके मेरे को पता नहीं ना, हाय। असल में गरीब को तो कुछ मिला नहीं उस टाइम पे। और तो मैंने विराज के लिए मंगाई है ये श्लोक बुक, अब मैं उसको श्लोक पढ़ पढ़ के सुनाऊंगी। श्लोक ओम भूर्भुवः स्वः। या ओम भूर्भुवः स्वः। कुकू, ये भी आपके लिए। वाओ, ये खुलेगा वो कैसे? सोच रहा है मैं लूं क्या क्या। मेरे से तो विराज के पापा से ही नहीं खुला ये तो। अच्छा तो ऊपर से ये खुलेगा। ऐसे खुल जाएगा। देखो विराज की कैचिंग पावर बहुत अच्छी है, मतलब थोड़ी देर में ये चीजें पकड़ लेता है विराज। 1 2 वाह एंड 3। देना उसको, देना। He'll put, इसमें still thinking। अभी तो लर्न करेगा। सो ये कुछ न्यू टॉयज मैंने विराज के लिए मंगाए थे, उसके पुराने टॉयज से वो अब नहीं खेल रहा था। ऑल्सो टाइम टू टाइम वी हैव टू कीप अपडेटिंग द टॉयज अकॉर्डिंग टू द ग्रोथ ऑफ द चाइल्ड। अगर आपको लगता है कि आपका चाइल्ड अब इस ग्रोथ तक पहुंच गया है एंड आप अब उसके लिए नेक्स्ट लेवल के टॉयज मंगाओ, सो दैट ही स्टार्ट डूइंग एंड एक्सेप्टिंग न्यू थिंग्स। वो स्टार्ट करता है न्यू चीज़ लर्न करना, तो ऐसा है। नाउ द लाइट्स। पुंडागर, लाइट्स के बारे में कुछ बोलिए। बहुत अच्छी है, मैंने उस टाइम भी बोला था कि हमें लेनी चाहिए। हाँ, पर ली नहीं थी हमने। हाँ, तो ली नहीं, हमें फिर लेना पड़ेगा भाई, हमें पता है। खोल के तो देखो, एक बार लगा के देखते हैं रूम में कैसा लग रहा है आफ्टर द लाइट्स, ठीक है? वाओ यार मजा आ जाएगा इसमें तो। विराज इज लाइक ये दिखाओ, क्या ये मेरा है? ये मेरा ये नो आपका। नो नो किकी नो नो। अच्छा चलो विराज? फिर सेटअप करके बाद में दिखाता हूँ मैंने। ऑब्वियसली सेटअप अच्छा करने एक में हमें चीज मैं टाइम भी लेके लगेगा। आया हूँ, एक लेट्स चीज डू मैं द भी लेके सेटअप। आया हूँ। आप क्या लेके आए हो? अच्छा आप लेके आओगी तो मैं भी लेके, मैं दिखाता हूँ। यार इस बंदे ने, पहले बताओ न्यूट्री प्रो आया? न्यूट्री प्रो आया हुआ है। Amazon सेल लगी हुई है यार, ग्रेट इंडियन सेल। हमने तो वहाँ से इतनी शॉपिंग करी है, हमने ना बहुत सारा सामान मंगा लिया जो जो हमें रिक्वायर्ड था, और काफी अच्छे। एंड यस, ये चीज़ तो मैं बताना भूल ही गई,
एवरीथिंग इज 199. दिस वन 200 रुपीज में ये मुझे मिल गए तो इसलिए. बट ये नहीं है 2299 का, ये कुछ पड़ा था आई थिंक 600 समथिंग का. एंड दिस वन इज ऑल्सो 190 298 ऐसी कुछ इसका प्राइस है. तो सारे 200 के टॉय थे तो मैंने कहा सही है यार. ये क्या है वैसे? हाँ ये देखो, ये जनाब ने अपने लिए क्या मंगाया भाई. क्या ये? साउंड बार. ये हमारी टीवी के लिए. अब यहाँ पर जब आप चले जाओगे तो मैं ऐसे. एक मिनट, आप यही क्यों सोचते रहते हो? मेरे को जाने का क्या, ये क्या सीन है कि चले जाओगे मतलब व्हाट यू वांट? नहीं मतलब आप जब यहाँ रहोगे तब मेरा दिमाग चला जाएगा. मैं ऐसा कुछ बोलने वाला था. सॉरी. क्या चाहता है ये बंदा? हर बार ऐसा बोलता है. नहीं ओपन इट्स पार्टी. ओपन इट्स पार्टी. पर वैसे निपुण के शौक निराले हैं. और उन निराली चीजों में कुछ ये आता है. निपुण व्हाट यू विल डू विद दिस यार? इतना क्या यूज है इसका वैसे? इसका यूज है जब हम पार्टी करेंगे तब. लड्डू के लिए मुझे सब कुछ यूजफुल लगता है लेकिन निपुण के लिए मुझे सब कुछ यूजलेस लगता है. 1 and 2 and 3 and 4 and yes a star. I'm just figuring out कहाँ है अंदर. कहाँ है? Find it. Yeah. This guy is busy here and this guy is totally busy here. कुछ हुआ? Oh God. विराज is like एकदम से क्या हो गया? He started dancing. क्या है मम्मा? डांसी. जैसे ही सॉन्ग ऑन हुआ विराज स्टार्टेड डांसिंग. विराज डांसी था. विराज क्या था? डांसी. एक बार दोबारा से चलाना. पागला गए हो क्या? डांसी. वेलकम. आइए साउंड बार्स देखिए. लेकिन अब मेरा फेवरेट गाना चला के दिखाओ तो मैं एक्सेप्ट करूंगी कि हाँ ये चीज वर्थ इट है कि नहीं. लोकल शराबी हुण पागल भी होएगा, थोड़ी अच बंदे अच शामिल भी होएगा. हौली हौली वैल छट जू, अब छट जू जवाई माए तेरा. हैप्पी डांसी. ओए करांगी राजया. दिन निकाल दिया रात के 11 बजे. नाल दम भरांगी राजया वे जीवे करेगा. करांगी राजया वे मेरा रब रसूल कुरान तिरकत मत धरांगी राजया वे. इतने सारे गाने चलाऊंगी ना क्लेम आ जाएगा मेरे को. यूट्यूब पकड़ लेगा. क्या इधर आओ अभी तुम्हारा क्लेम निकाल दो बाहर. विराज का डांस अभी भी बंद नहीं हो रहा है लेकिन हमारा हो गया है. मैंने ये कर दिया है. निपुण ने लाइट ही हटा दी मेरे चेहरे से. बताओ ऐसे कोई करता है? अरे जेन्युइनली बताओ कैसी लगी आपको लाइट? इट्स टू गुड. नाइस. चेंज ही करे जा रहे हैं. निपुण ऑब्सेस्ड हो गया. ओह नाइस. ये देखो थोड़ा सा धीरे करने के बाद ऐसा लगे जैसे बादल आ गया. ओके सो ये है हमारी लाइट जो ऐसा काम कर रही है अभी हमारे रूम के अंदर. एंड विराज का अभी भी डांस खत्म नहीं हो रहा है भाई. वो कह रहा है गाने गाने चलाओ. हैप्पी. ये क्या आपके हाथ में? वो अलग जोन में डांस कर रहा है. वेरी गुड. और कितना मम? अच्छा पी लो बस. ये विराज स्टार्टेड डूइंग हिज पढ़ाई. देखो मम्मा ये कितना अच्छा है. देखो गुड है. देखो इट हैज श्लोक्स एंड मंत्रा एंड देन द मीनिंग ऑफ श्लोक्स एंड मंत्रा. वेरी नाइस. विराज पॉइंट द फिंगर. हाँ यस दिस वे. पॉइंट द फिंगर. गुड बेबी. तान्या रेडी चलो. कैसा देखो कैसा आएगा. थोड़ा तो डिफरेंट है. I think feel it.
सावड़ी यूं तो संभल के चली थी इश्क ने कर दी बावड़ी। सो ये था आज का व्लॉग। देखा आपने, सब कुछ अभी ऐसे अनबॉक्स कर दिया हमने, अब सब कुछ संभालना है, पैक करना है मिलके। एंड मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट व्लॉग में, जिसमें मैं आपको दूंगी न्यू अपडेट। नहीं, मिलते हैं अपने नेक्स्ट व्लॉग में जिसमें मुझे जाना है। सो कल मुझे जाना है शूट पे, उसकी भी तैयारी मुझे अभी करनी है। एंड कल वी हैव अ वेरी वेरी बिग शूट, वो डिटेल्स आपको कल ही पता लगेगी। तो अब मिलते हैं अपने नेक्स्ट व्लॉग में, जो कि होगा कल का व्लॉग। एंड आई होप यू पीपल लव्ड इट, लाइक्ड इट, कीप कमेंटिंग, कीप लाइकिंग द वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, बाय बाय।